एक रंग बिरंगे शहर में टिम्मी नाम का एक प्यारा सा बच्चा रहता था। टिम्मी बहुत अच्छा था, लेकिन एक आदत थी, उसे सुबह उठना बिल्कुल पसंद नहीं था। रोज उसकी मम्मी उसे स्कूल के लिए बार बार जगाती, फिर भी टिम्मी कंबल में छुप जाता। एक दिन दादी ने उसे एक पुरानी सी कार्टून वाली अलार्म घड़ी दी। उस पर आंखें बनी थी और घंटी बजते समय वो टिक टिक करती थी। दादी बोली, ये जादुई है, समय की कीमत सिखाती है। अगली सुबह जैसे ही अलार्म बजा, घड़ी बोली, उठो टिम्मी, वरना तुम्हारा खेल समय सो जाएगा। टिम्मी हंस पड़ा और तुरंत उठ गया। नहाकर दांत साफ करके वो समय पर स्कूल पहुंच गया। वहाँ उसने देखा कि जो बच्चे समय पर आते हैं वही खेल में आगे रहते हैं। दिन बीतते गए, टिम्मी अब खुद समय पर उठने लगा, होमवर्क करने लगा और मोबाइल कम देखने लगा। एक दिन अलार्म घड़ी ने कहा, अब तुम्हें मेरी जरूरत नहीं। टिम्मी मुस्कुराया और बोला, अब जादू मेरे अंदर है। उस दिन से टिम्मी की सबसे बड़ी ताकत बनी समय की समझ। सीख, समय का सही उपयोग हमें जिम्मेदार और खुश बनाता है।